हेलो फ्रेंड, गुड मॉर्निंग। आज की शुरुआत होती है अपने नीचे वाले बर्ड्स से दाना डालने से। तो हमने दाना पानी सब कर दिया है इनका, देख सकते हो। फिंच भी हमारी खा रही है, तो हमने इनको फीड रख दी है, पानी रख दिया ताज़ी, और इनको दाना भी रख दिया है। नीचे वालों को भी रख दिया है दाना और पानी। ऊपर चलते हैं, अपनी मछली को भी हमने खाना दे दिया है। ऊपर चलते हैं, रोटी देते हैं हम अपने ऊपर वाले बजीज को, फिर आपको दिखाते हैं। और ऊपर आके देखा तो मौसम तो अच्छा है, हवा भी चल रही है और थोड़ी थोड़ी धूप भी है। तो अब चलते हैं अपने बर्ड्स की तरफ। देख सकते हो बर्ड्स हमारे साथ हेल्दी हैं और सबके सब इंतजार में बैठे हैं खाना कब मिलेगा। तो अभी मैं रोटी को थोड़ा भिगो देता हूँ पानी में थोड़ी देर, 10-5 मिनट के लिए, जब तक इसका पानी वानी के बर्तन साफ़ कर देता हूँ। फिर मिलते हैं आपको।